All right. Okay. So our today's basic topic is ASPD disorder. We call it antisocial personality disorder. Now, as you know, there we are in a phase of discussing psychological explanation of criminal or antisocial behavior, and a psychological factor are considered as an important factor because those factors are associated with certain abnormal, destructive, harmful, violent behaviors. Okay. You know, we have a different expression of crime. We have sociological expression, we have certain biological, and we have also psychological explanation of crime and criminal behavior. You know, human psychology play a very, very significant part as far as behavior is concerned, because our behavior drives from our particular mindset. Our behavior drives from our psychology. And our behavior, psychology is what? It's basically based on our emotions, our thoughts, our feelings, and our pattern of behavior. So if we are having any problem may be genetical, problem may be environmental, but the problem directly affects our mind. Problem may directly develop certain abnormal behavioral characteristics. जिनको बीमारी हम कहते हैं दिमाग की को, okay? And those factors sometimes associated with destructive, dangerous, reckless behavior that later can be called criminal behavior. Okay. So now, up to now, हमने कुछ यहाँ पे factors देखे थे. We have tried to find out different factors like schizophrenia disorder. We have also tried to explore the paranoid disorders. We have also seen the depressive disorders. Okay. जो एक disorders तो हैं, लेकिन उनका direct crime से इस such connection established नहीं हो पाया. लेकिन यहाँ पे जो APD दिया गया है, antisocial personality disorder, ये एक general term है. It's not a disease particularly. It's a general disorder of human mind. कुछ ऐसे बीमारियां हैं जिनको हम ASPD disorder में count करते हैं. उसमें psychopathy, sociopathy, okay, सबसे अहम है. ठीक है. तो हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा. अब मैंने पहले एक बार आपको बात की थी कि medical point of view से हम जज नहीं कर सकते who is psychopath, who is sociopath, who has a disorder of mind. तो हमें क्या करना होगा as an individual, as an expert, जो बगैर किसी medical equipment को use किए understand और predict कर पाए कि हम में से वो कौन से लोग हैं who are like mentally otherwise और who are suffering a this ASPD disorder. तो उसके लिए there are certain important parameters. Psychology में एक कुछ parameters fix किए गए हैं, कहते हैं psychological manual और psychiatric manual. अमेरिका में एक बड़ी association है जो कहते हैं American Association of Psychiatric और American Psychiatric Association, जिनका काम होता है कि they always work on the research based on the critical areas of psychology, human mind, human behavior, and दुनिया में सबसे जो reputable जो association है, that is the American Association of Psychiatric. Okay, इसमें दुनिया में different highly qualified psychiatric और psychologists होते हैं जो different researches करके वो publish करते हैं, और वो researches हमारे लिए guideline बनती हैं to understand the various different patterns of human psychology. So यहाँ पे अगर मैं कुछ lines पढूं, the essential features of person with APD disorder is history of continuous behavior in which rights of others are violated. मतलब criteria क्या fix किया जाए, अगर हमारे ख्याल कुछ अलग हों, antisocial हों, abnormal हों, तो वो जब तक दूसरे को असरअंदाज नहीं होंगे
तब तक उनकी उनको हम नेगेटिव नहीं लेंगे, है ना। आप कितने लोग आपने देखे होंगे, दोज हु मे बी सुसाइडल, दोज हु आर सेल्फ हार्मफुल। अब देख अभी अभी रिसेंटली बड़ा हाई प्रोफाइल वाक्य पेश आया सुसाइड का, जिसमें अमेरिकन अमेरिकन सॉरी जो इंडियन एक्टर था उन्होंने सुसाइड कर ली, ठीक है। हालांकि कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, उनकी मूवीज को देखें आप, उनके आप इंटरेक्शन को देखें मीडिया के साथ, कि हमें से मेजोरिटी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते थे कि ऐसा बंदा हु इज क्वाइट सक्सेसफुल, हु इज क्वाइट वेल्दी, हु इज क्वाइट पब्लिक फिगर, तो वो इस तरीके से अपनी लाइफ को खत्म करेगा या कर लेंगे। तो ये जो पैटर्न है, ये पैटर्न हो सकते हैं दे आर डेंजरस और वायलेंट, लेकिन इनको आप डायरेक्टली एपीडी डिसऑर्डर में काउंट नहीं करते। यहाँ पे हम उन पैटर्न की बात करते हैं जिसे कहा गया है कि एपीडी लाइक द हिस्ट्री ऑफ कंटीन्यूअस बिहेवियर इन व्हिच राइट्स ऑफ अदर्स आर वायलेटेड। मतलब यहाँ पे वो बिहेवियर पैटर्न हो जिसमें आप दूसरों के लिए हार्मफुल बन जाए, लोगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दें, या आपके थॉट्स उनके उनके खिलाफ जाएं, और यू हैव अ हार्मफुल बिहेवियर टुवर्ड्स द पब्लिक। एंड ये अपनी माइक को ऑफ कर लें, कंटिन्यूस आवाजें आ रही हैं। तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि वो कौन से बिहेवियर पैटर्न्स हैं जिन जो अगर हमें नजर आए कहीं पर भी, सो उन लोगों को हम साइकोपैथ, सोशियोपैथ, नार्सिसिस्ट कहते हैं। तो सबसे पहले अब देखें रॉबर्ट हेयर्स डेफिनेशन ऑफ क्रिमिनल साइकोपैथ। ही सेड द इंडिविजुअल मस्ट हैव एट लीस्ट 18 इयर्स ऑफ एज एंड मस्ट हैव हिस्ट्री ऑफ सम सिम्पटम ऑफ कंडक्ट डिसऑर्डर बिफोर एज ऑफ 15। अब यहाँ पे क्राइटेरिया दिया गया है कि क्रिमिनल साइकोपैथ कौन हो सकता है, ऑल साइकोपैथ आर नॉट क्रिमिनल, इन ऑल क्रिमिनल आर नॉट साइकोपैथ। जो सारे क्रिमिनल होते हैं वो साइकोपैथ नहीं होते, रिमेंबर, वो सारे के सारे साइकोपैथ भी क्रिमिनल नहीं होते, लेकिन वो क्रिमिनल जिनमें साइकोपैथी साइकोपैथिक फीचर्स होते हैं उनका क्राइम करने का एक अहम रीजन साइकोपैथी भी होता है, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पे कुछ फीचर्स दिए, दे आर बिहेवियर फीचर्स, जिनको पढ़ के हमें पता पड़ेगा कि हाउ साइकोपैथ आर डिफरेंट एंड हाउ वी कैन प्रिडिक्ट देयर बिहेवियर। सबसे पहले जो बताया गया है कि अब एक और चीज दी गई कि ये जो फीचर्स हैं, ये सिम्टम 15 साल की उम्र तक उनमें डेवलप हो जाने चाहिए, ठीक है। अब एक होता है साइकोपैथ, एक होता है सोशियोपैथ। साइकोपैथ इज अ पर्सन हु इज हैविंग दीज पर्टिकुलर फीचर्स, वो भी मैं आऊंगा वन बाय वन, बट साइकोपैथ इज बेसिकली अ पर्सन हु इज जेनेटिकली साइकोपैथ, इज अ जेनेटिकल प्रॉब्लम। इन अदर वर्ड्स, साइकोपैथी इज अ बाय बर्थ और इट हैज अ जेनेटिकल रिलेशन, ठीक है। और सोशियोपैथ इज अ पर्सन हु इज द सेम फीचर्स, सेम बिहेवियर पैटर्न्स, but he is not by birth like that, so he develop those features by interaction with environment. sociopath psychopath behavior dono ek hi hota hai, lekin jo psychopath hota hai wo by birth genetical issue ke buniyad pe wo waisa ban jata hai jise hum baat kar rahe hain, aur jo sociopath hota hai wo society mein apne bad impression ke buniyad pe environment ke nawe सोशियोपैथ साइकोपैथ बन जाता है। तो ये फर्क होता है साइकोपैथ में और सोशियोपैथ में, लेकिन उनके जो फीचर्स होते हैं वो वही होते हैं। ये कहा गया है कि ये फीचर उनमें 15 साल की उम्र तक डेवलप हो जाते हैं, 15 से अगर आप उम्र बढ़ जाए और आप ये फीचर्स नहीं रहे हो तो फिर आप साइकोपैथ सोशियोपैथ नहीं हो सकते, फिर आप कुछ और हो सकते हैं, ठीक है। फिर कुछ और स्किज़ोफ्रेनिया, डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं, बाइपोलर डिसऑर्डर का शिकार, कुछ और, लेकिन फिर सोशियोपैथ साइकोपैथ आप नहीं हो सकते। 15 साल की उम्र में मेजोरिटी या जो फीचर्स डेवलप हो जाते हैं, अगर किसी में भी हिस्ट्री रही है 15 साल की उम्र या 18 साल की उम्र तक इन फीचर्स की, तो वो समझ जाए कि वो उसमें कुछ ना कुछ साइकोपैथिक फीचर्स हैं। आर यू गेटिंग, एम आई ऑडिबल टू यू? यस सर, यस सर। तो सबसे पहले कहा गया है अ फेलियर टू कंफर्म सोशल नॉर्म्स और क्रिमिनल लॉ इज रिफ्लेक्टेड बाय फ्रीक्वेंट परफॉर्मेंस ऑफ एक्ट्स दैट आर ग्राउंड ऑफ अरेस्ट। दिस इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट एंड इनिशियल बिहेवियर ऑफ अ साइकोपैथ। क्या बिहेवियर उनका फर्स्ट पैटर्न, दोज पीपल दे फेल टू कंफर्म सोशल नॉर्म्स,
इंडिविजुअल सोसाइटी वी फॉलो सर्टेन सोशल नॉर्म्स, क्या होते हैं, टू बी लॉ अबाइडिंग, टू रेस्पेक्ट एल्डर, टू रेस्पेक्ट टीचर, टू रेस्पेक्ट सोशल सर्किल, मॉरली साउंड वे. तो अभी मैंने बात की इंट्रो में कि हम एज ए नेशन क्यों नहीं फॉलो करते डायरेक्शन को, हुकूमत कुछ भी कहते हैं हम फॉलो नहीं करते, एसओपी को फॉलो नहीं करते, क्यों नेकलेस बन जाते हैं. तो आप देखिए यहाँ पे यू फाइंड रिफ्लेक्शन ऑफ दोस बिहेवियर विद आवर पीपल. दोस पीपल दैट दे हैव बेसिकली दे हैव अ डिसरिगार्ड और दे आर नॉट इन लाइन विद कंफर्मेशन ऑफ द लॉज. और वो लॉज क्या हुए, क्रिमिनल लॉज हो सकते हैं या सोशल नॉर्म्स हो सकते हैं. Is affected by frequent performance of a data ground forest. Again, Abu Mane कह दिया, अगर कोई SOP follow नहीं करेगा, वो arrest भी हो सकता है, वो fine भी हो सकता है. Suppose कि MNC का enforce हो गया, अब आप घर से group में बाहर नहीं जा सकते. You cannot form assembly of people. Okay, तो आप देखिए हमारे पास जब ये direction हो जाती है, even there are ground of arrest. पता भी होता है अगर हम follow नहीं करेंगे तो फिर फलां कलम के तहत arrest हो सकता है. लेकिन आप देखें हमारे पास मेजोरिटी क्या करती है, डिसरिगार्ड. इवन इस हद तक हम हेलमेट नहीं पहनते, ठीक है, कि हेलमेट के बारे में सब एक कंप्लेन चल रही है, पर आप हेलमेट नहीं पहनेंगे तो आप चालान हो या अरेस्ट भी हो सकते हैं, अगर ट्रैफिक लॉस को देखें. लेकिन लोग जानते हुए भी दे कैन बी अरेस्टेड, बट दे आर नॉट गोइंग टू फॉलो दिस बेसिक सोशल रूल्स. ठीक है, तो क्या पता पड़ा हमें, यह पता पड़ा कि इवन पता भी हो हमें कि we are going to be arrested, we are being condemned, we are being sanctioned, we may be fined, but because basically हमें norms को या laws को obey करने की सलाहियत नहीं होती, तो हम क्या करते, हम घूम फिर के हम वही काम कर लेते हैं जिनकी जो ना, अगर हम ऐसे काम करें जिनकी अरेस्ट नहीं बनता हो तो वो तो हम deviant behavior हो सकता है. अगर खुला रास्ता अगर हम स्मोकिंग करते हैं, ड्रग्स लेते हैं छुप के अपने घर में कहीं पे, या हम अपने रिलेशनशिप में अब्यूजिव बन जाते हैं एक हद तक, ठीक है, तो या अपने को नुकसान पहुंचाते हैं या हम एक अब्यूजिंग रिलेशनशिप में चले जाते हैं जिसमें कोई पीसफुल हम नहीं रहे, तो ये अनेसे ग्राउंड्स नहीं होते, तो इसका कोई और फैक्टर्स हो सकते हैं, हमारा आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं होना, हमारे कोई फेल्यूअर्स, हमारे कोई अपने इंडिविजुअल इशूज, इकोनॉमिक इशूज सपोज करें. लेकिन अगर हम ऐसे काम करें जो जिनसे अरेस्ट के ग्राउंड्स बनते हो, जानते हुए कि ये क्राइम है, अरेस्ट हमसे क्राइम्स की होती है, देयर आर एक्यूजेशन ऑफ क्राइम, देयर कैन बी ग्राउंड ऑफ अरेस्ट, ठीक है, और फिर भी हम करें तो वो बंदा नॉर्मल नहीं हो सकता. रिमेम्बर दिस पॉइंट, ओके, जो इसको ये पता हो कि इवन दे कैन बी अरेस्टेड बट स्टिल दे परफॉर्म सिमिलर सॉर्ट ऑफ बिहेवियर. दिस इज वन पॉइंट. Number two, irritability and unusual aggressiveness is indicated by repeated physical fights or assaults. A very, very important behavioral pattern of a psychopath and sociopath. What they actually are, they are too much irritating and irritable. And you'll too much aggressive, unusual aggressiveness. Ek aggressive hona as a reaction. Hum sab hote hain. Jab sara din kaam karein aur phir koi issues ho, तो हम बड़े जल्दी गुस्से में आ जाते हैं. We become too reactive sometimes, sometimes hyperactive as well. But that is something different. It is a social factors. Again, you may find the people who are always being, you find them being aggressive, irritable, violent. और फिर what result? They have a repeated incident of physical fights and assaults. मतलब कितने पढ़े लिखे भी हो जाएं, they have a history of physical fights and physical assaults because they are ready to kill and ready to die as well. Okay, so you'll find the people in society, those who are literate, those from good families, they may have a good grooming as well, but just because of that psychological problem, they are at higher side of psychopathy. Therefore, they cannot, we can call it, they cannot establish the link of crime with consequences. A normal person can establish link between crime and arrest, between crime and sanction, between crime and condemnation.
but a psychopath may never ever develop or establish the link of crime, violence or with arrest. उसके नजर में भले किसी को मार भी दिया जाए तो वो ये नहीं सोच पाता कि उसके अंजाम क्या होगा, उसका उसका रिजल्ट क्या निकलेगा. वो हम और आप सोचते हैं किस हद तक जाए किस हद तक नहीं जाए, बट व्हेन समवन इज टिपिकल साइकोपैथ तो वो वही सोचता है जो चल रहा होता है. हम सब कॉन्शियस में चले जाते हैं, हम कॉन्शियस में चले जाते हैं, हम फिर अनकॉन्शियस में चले जाते हैं, लेकिन साइकोपैथ ओनली लिव इन कॉन्शियस. वो बड़ा कॉन्शियस होता है, वो जो हो रहा होता है वही देखता है, वो कल नहीं सोच रहा होता है. ठीक है, just because about he has no control on his other instinct, तो फिर वो जल्दी आसानी से गुस्से में भी आ जाता है, aggressive हो जाता है, और result क्या निकलता है, repeated, frequent, aggressive assaults or fights. Are you getting? Yes, sir. Now, next is consistent irresponsibility as reflected in a poor work history or failure to honor financial obligation. Yes. ये क्या होता है? Like those people who are psychopath, they are not responsible. They are too much irresponsible, and they are affected by their poor work history, poor academic performance, or failure to honor financial obligations. ये ना हम सब क्या होते हैं? We are too much careful about our academic, professional commitments, goals. हाँ हाँ हमें काफी काफी उनके issues हो सकते हैं, problem may be, हमारे performance may vary. We may not give 100% every time. We sometimes become reckless as well, but not every time, but only sometime. But when you find a psychopath among you, you'll find a person extremely reckless, extremely careless, irresponsible. Because he's not aware about the consequences that he will be fired, he will be banned, he will be dismissed, he will be failed. Okay, uske liye kya hota hai aham? बस वो सिस्टम में चल रहा होता है. तो ये एक आम बंदा सोच पाता है कि ग्रेड्स, फेल्यूअर, सक्सेस, लाइक प्रोमोशन, डिमोशन, ट्रांसफर, पोस्टिंग, सस्पेंशन इन ऑल दैट, बिकॉज़ वी सी द फ्यूचर, वी सी द पास्ट, वी कैन सी द कमिंग डेज, बट अ साइकोपैथ हैज नो मेंटल कंट्रोल टू सी द फ्यूचर, देयरफॉर दे हैव अ वेरी बैड एकेडमिक and they have very bad professional history. Okay, ab aapko badi ek interesting baat batau ki log kehte hain ki jo psychopath hote hain wo pagal hote hain ya wo under intelligent hote hain, under developed hote hain. No, it's not like that. They are more intelligent, more you can call it like they have a better IQ level than a common person. Yes. But that IQ level or that intelligence level not being used in a right direction, but they exploit it and use to exploit others, because they are manipulators. They are the people who deceive, who can deceive. A typical psychopath has an extraordinary charm. आपको जो लोग पागल नजर आते हैं, बड़े बड़े पागल की तरह जो बिहेव करते हैं, हम साइकोटिक भी कहते हैं, वो साइकोपैथ नहीं होते. दे मे हैव सम अदर डिजीज और प्रॉब्लम. अगर कोई साइकोपैथ होगा तो वो आपको नजर आएगा एक्सट्रीमली चार्मफुल, एक्सट्रीमली अट्रैक्टिव, बिकॉज वो इतना कॉन्शियस में रहता है कि आप समझते हैं कि वो दुनिया में सबसे ज्यादा एक आइडियल बंदा है. लेकिन प्रॉब्लम कब होता है? जब हम उससे ताल्लुक तोड़ देते हैं, वो कॉमन हो जाए, यूज्ड हो जाते हैं, तो फिर वी कैन बी एक्सप्लॉइटेड, हम एक्सप्लॉइट हो सकते हैं, बिकॉज़ वो हमें डिसीव करने के लिए, ट्रैप करने के लिए वो एक एक फेक करता है. क्या करता है कि वो बड़ा रिगार्ड कर रहा है, वो बड़ा एक मोली साउंड बनता है, बड़ा एक अट्रैक्टिव बनता है, हमें ऑफर करेगा सीट, हमारे घर अपनी गाड़ी का दरवाजा खोलेगा,
हमें पे सर्व करेगा फूड, हमें मुश्किल में काम भी आएगा, बट एक्चुअली इट्स ही फेकिंग इट, वो फेक होता है सब कुछ. ओके, बिकॉज ही मैनिपुलेटर, ही इज एक्सट्रीमली इंटेलिजेंट एंड ही थिंक डिफरेंटली, बट नॉट इन दैट वे, लाइक नॉट टू सर्व, नॉट इज ही इज नॉट, ही हैज नो इमोशंस, देयरफॉर ही इज मैनिपुलेटिंग, ही इज एक्सट्रा सुपरफिशियल चार्म, जिसकी बुनियाद पर ये लोग ज्यादातर बार बार अपने विक्टिम को ट्रैप कर लेते हैं. ये क्या कर लेते हैं, वो फिजिकल असॉल्ट में इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो लोग ट्रस्ट करते हैं उन पर. डेट रेप जो होते हैं उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, जल्दी से वो अपने किसी को भी ट्रैप कर लेंगे, एक रिलेशनशिप में आ जाते हैं. तो अगर उनको उनको नहीं अगर मानता कोई सपोज इनको पार्टनर, तो फिर वो स्पॉसल अब्यूज या स्पॉसल बहुत की बात है, पार्टनर पार्टनर अब्यूज में, इनमेट अब्यूज में आ जाते हैं, या फिर वो एक, एक, एक या फिर वो फिजिकल अब्यूज या रेप तक वो चले जाते हैं, वो सैडिस्टिक मर्डर में इन्वॉल्व हो जाते हैं. तो ये चीज में फ्रीक्वेंटली देखा गया पैटर्न. फिर इसके अलावा इम्पल्सिविटी, पॉइंट नंबर 4, इम्पल्सिविटी और फेलियर टू प्लान अहेड, ये हर उम्र में फीचर नजर आता है उनको. मतलब बचपन से अगर किसी बच्चे में ये पैटर्न हो और कंसिस्टेंट टू कंसिस्टेंट पैटर्न हो और वो बड़े होकर भी पैटर्न हो, तो फिर ये पैटर्न एसोसिएट होता है इससे, वो होता है आपके इस डिसऑर्डर के साथ, व्हिच इज द डिसऑर्डर ऑफ, वी कैन कॉल इट द डिसऑर्डर दैट एसोसिएटेड विद द ह्यूमन माइंड. ओके, तो इसको सेंस में अगर हम परसीव करें, लाइक इम्पल्सिविटी टू फेलियर प्लान अहेड, इसको अगर मैं एग्जांपल की बात करूं, लाइक गोल्स को फॉलो नहीं करना, लाइक टुडे दे हैव अ डिफरेंट गोल, टुमारो दे चेंज अवे द गोल्स, they switch over the goals. Okay, now they start a goal, they work for it, and they change their plan. Okay, so that is a general social pattern, which is one of the very fundamental pattern from the early childhood to the even the later ages. Okay, so this is again one of the patterns. Uske alawa, deceitfulness is reflected in frequent lying, the use of nickname, alias, or conning others for personal profit or pleasure. ठीक है, ये भी ये तीन यहाँ पे तीन पैटर्न अलग अलग थे, लेकिन उनको मैंने एक इसमें कनेक्ट किया, एक ही मेंशन किया मैंने, एक ही जुमले में सेंटेंस में क्या है, डिसीटफुलनेस मतलब धोखा देना, दे आर वेरी मच प्रिपेयर टू डिसीट, जो भी उतार रखते हैं इट्स बेस्ड ऑन दी धोखा, डिसेप्शन एंड डिसीटफुलनेस नाउ, और एंड देन रिफ्लेक्टेड बाय फ्रीक्वेंट लाइंग, दे आर क्रॉनिक लायर्स, मतलब वो आपको इतनी सीरियस स्टोरी बता देंगे एंड यू हैव टू बिलीव ऑन स्टोरी एंड नैरेटिव, बट एक्चुअली इट्स ऑल अबाउट, मैंने कभी लिखा कि वो फेक करते हैं, वो इट्स ऑल अबाउट मैनिपुलेट करते हैं, एंड यू हैव टू बिलीव, मतलब वो रो लेंगे, वो दो दो घंटे रो देंगे, उनके उसमें आंसू आएंगे, वो शिवर करेंगे, उनकी हार्ट बीट बढ़ जाएगी, लेकिन वो एक्चुअली इट्स ऑल अबाउट अ स्टेज, वो ड्रामा होता है, क्योंकि एक आम बंदा नाटक नहीं कर सकता, ड्रामा नहीं कर सकता, रोने का हर वक्त एक ही मूड में रहने का, जब एक कुछ ग्राउंड्स नहीं हो उसके, रोने के ग्राउंड्स हो तो रोना आएगा, ठीक है, सो दे आर लाइक एक्टर्स, रियल लाइफ एक्टर्स, मतलब वो जब सोचते हैं कि अब मैंने मुझे ये प्रज्यूम करना है कि मैं कितना कितना मुश्किल हालात में मैंने वक्त गुजारा, मेरे माँ बाप ने मेरे साथ क्या किया, मुझे कितने धोखे मिले, तो ये उस स्टोरी को सही समझ के अपने आप को धोखा दे के और दूसरे को धोखा दे के वो रोना शुरू कर लेते हैं, और वो स्टोरी ऐसे बताते हैं कि लाइक दे आर नरेटिंग अ ट्रू स्टोरी. That is a great, this art. एक आम बंदा कितना भी एक्टर हो बड़ा बड़ा, वो एक सिचुएशन में भी तो कर सकता है, लेकिन वो भी एक फ्रीक्वेंट टेक्स लेता है, लेकिन दे आर लाइक रियल लाइफ एक्टर्स, सो दे कैन डिसीट इजीली जस्ट बिकॉज दे हैव दिस स्किल. ओके, और फिर वही लाइंग करना, झूठ बोलना, हर सिचुएशन में झूठ बोलना, दैट इज देयर हैबिट. हम सब झूठ बोलते हैं, लेकिन दैट इज नॉट हैबिट, दैट इज बाय चॉइस, बट दैट बाय नीड हम झूठ बोलते हैं, लेकिन चॉइस भूलते हैं, मतलब आदत होती है उनके, कोई फोन कर ले कहाँ पर है, मैं तो यहाँ पर हूँ, अदरवाइज देयर इज नो रीजन टू स्पीक, बट देयर इज देयर हैबिट, दे गेट स्टिमुलेशन, जब तक वो ऐसा कुछ काम नहीं करें वो स्टिमुलेशन नहीं करते, एनर्जी एनर्जी जस्ट लाइक फ्यूल फॉर देम. ओके, फिर अपने नाम के साथ वो मुख्तलिफ नाम यूज करते हैं, एक नाम यूज करते हैं, एक नाम, दूसरा नाम, तीसरा नाम, चौथा नाम, पांचवा नाम, बिकॉज दे आर क्वाइट अफ्रेड ऑफ देयर आइडेंटिटी डिस्क्लोजर, एक नाम आइडेंटिटी डिस्क्लोज हो जाती है, ठीक है, तो हमेशा वो अपने मुख्तलिफ नाम यूज करते ताकि उनकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं हो. ओके, फिर आखिर में फिर वो पर्सनल प्रॉफिट के लिए यूज करते हैं, दे आर पर्सनल फॉर प्रॉफिट, बिकॉज लोग उनके लिए स्टिमुलेशन होते हैं, विक्टिम्स आर जस्ट फॉर फूड फॉर देम, एनर्जी फॉर देम, द
किसी को वो किसी की हार्ट को ब्रेक करते हैं, किसी को वो अब्यूज नहीं करें, किसी को फायदे नहीं उठाएं, लेकिन आर स्लीप साउंड. उनकी जो मेडिसिन होती है दैट इज द अदर्स. ठीक है, तो उनको विक्टिमाइज करना, दैट्स वन ऑफ द अनफेयर डाइट. इसके अलावा रेकलेस डिसरिगार्ड फॉर सेफ्टी ऑफ द अदर्स, ये भी बड़ा अहम एक फीचर है इनका, साइकोपैथ्स का, एंटीसोशल डिसऑर्डर का, कि दे हैव द इनहेरेंट नेचुरल डिसरिगार्ड फॉर द सेफ्टी ऑफ द अदर्स. मतलब वो जिस तरीके से मूव करेंगे, गाड़ी चलाएंगे, बात करेंगे, किसी ताल्लुक में इन्वॉल्व हैं, रिलेशनशिप में इन्वॉल्व हैं, वहाँ जो उनका रिलेशनशिप होगा, वहाँ अगर आप देख लें वो आपके कुलीग हैं, तो अगर आप उन पर डिपेंडेंट हैं, तो उनका जो बिहेवियर आपके लिए होगा वो उसको आप जज कर लें, तो इन वो इट इज टू रेकलेस डिसरिगार्डफुल. मतलब वो इतना इतना वो एक एक बिजार होगा, वो इतना वो एक एक एग्रेसिव होगा, ओल्ड होगा, कि आपको लगेगा कि आपको नुकसान हो सकता है उससे. बट देयर इज नॉट इनिशियल स्टेज, इनिशियली तो वो आपके लिए बड़े आइडल बन जाएंगे, यू हैव टू बिलीव दे आर इंस्पिरेशन फॉर यू. बट लेटर एज द डेवलपमेंट स्टार्ट्स, एज रिलेशनशिप डेवलप्स, देन यू गेट टू नो क्या ओके कि दे आर मैनिपुलेटिंग द फिक्स एंड दे आर टू रेकलेस. भले कोई भी ताल्लुक हो उनका, भले वो अपने बच्चों के लिए ताल्लुक हो, उनके अपने स्पाउस के लिए हो, अपने माँ बाप के लिए हो, एज अ कलीग हो, एज अ फ्रेंड हो, इट्स टू रेकलेस. वो आपको गाड़ी बैठा के ऐसी ड्राइविंग करेंगे कि आप भी मर सकते हैं, वो भी मर सकते हैं, बट आपको तो मरने का खौफ होगा, बट दे एंजॉय, दे टेक स्टिमुलेशन, दे गेट एनर्जी ऑफ देयर रेकलेस ड्राइविंग. ठीक है, सो दे स्टार्ट फ्रॉम चाइल्डहुड एज वेल नाउ, सो दे हैव दिस बेसिक डिसरिगार्ड फॉर हिज देयर ओन और अदर्स लाइफ. क्यों डिसरिगार्ड होता है? दे कैन नॉट कैलकुलेट फॉर टुमारो, दे कैन नॉट सी द डेथ, दे कैन नॉट सी द एक्सीडेंट, दे कैन ओनली सी द प्रेजेंट सिनेरियो. दैट्स व्हाट दे आर ड्राइविंग, they are one wheeling, they are being too reckless, they are fighting, they are indulging in a problem, they are being like a, what we call it, like they are heroes equally, even they fail to know okay what would be the result. Okay, so this is again one of the very significant behavior of psychopath. Then the last one, but very important, the lack of remorse, guilt on for wrongdoing, as indicated by indifference to rationalization of having hurt, mistreated or stolen from the others. Hum sab mein ek bada bunyadi ek feelings hoti hain jo hame rokti hain galat behavior se. Wo kya hoti hain? Remorse ka hona, guilt ka hona, shame ka hona, okay, empathy ka hona, feeling of empathy, sympathy, guilt, remorse and all the shame. They are human behaviors, emotionally behaviors, which are not practical. These are all are psychologically human behavior. जिनसे ये असर पड़ता है कि हम जल्दी में गलती को गलती समझ लेते हैं और उसको करने कर लेते हैं कि हमें उसको सीख ठीक करना है. But a typical psychopath has no remorse, no guilt, no shame, and no empathy for the others or others' rights. Especially, it is indicated by indifference or rationalization of having hurt. वो क्या rationalize कर लेते हैं hurt करने को. इन्होंने मुझे धोखा किया होगा. Suppose इन्होंने मुझे better किया होगा. They all are bad. Like example, ये सारे बेवफा होते हैं, ये सारे गलत होते हैं. So they come with a rationalization, justification. They are like that. Therefore, उन्होंने बदला ले लिया, उन्होंने अपना काम किया. तो उस तरीके से some people they have no regard for others' property, so they steal the things and objects. Okay, like openly, so physical crime nahi karte, they can commit property crimes, they can commit physical crimes, they can commit interpersonal crimes. Okay, even they can kill one own self, suicide. Okay, so problem ye hota hai ki they call about their particular peculiar mindset, they have no regard for the others' rights. They are superficial, they are deceitful, they have no empathy, they have no sympathy, they have no shame, regard for the rights of others. Therefore, these people are dangerous. These people are quite dangerous for society because they have no control on themselves. Okay, ab isme kuch baki pattern bhi aa jate hain. अभी मैंने बात की कि साइकोपैथ क्या होता है. साइकोपैथ
सोशियोपैथ साइकोपैथ फर्क, हालांकि दोनों एक ही होते हैं, लेकिन साइकोपैथ जो साइकोपैथी है इट्स अ बायोलॉजिकली प्रॉब्लम, बाय बर्थ जेनेटिकल प्रॉब्लम एंड इट हैज नो क्योर. सेम सिमिलरली सोशियोपैथी रिजल्ट ऑफ इंट्रेक्शन विद बैड एनवायरमेंट. बचपन में बच्चे अब्यूज का शिकार हुए, आपने इस केस में सुना होगा जावेद इकबाल का, लाहौर में जो सीरियल किलर था जो बच्चों को जिसने किलिंग की थी. आप में से किसी को याद है वो केस? लाहौर में हुआ था कोई काफी 10-15-20 साल पहले, 100 से ज्यादा बच्चों को अब्यूज किया था, फिर उनको मर्डर करके वो डिसॉल्व कर लिया था उस एसिड में. किसको याद है ये स्टोरी? सर ये मुझे याद है सर, नवीद अहमद है सर। जी जी ओके. तो आप आपने कुछ उस केस के बारे में पढ़ा था कि उसके पास क्या मसाइल थे, खास क्या था उसके उस टाइम का? सर एग्जैक्टली तो ये पता नहीं चला, लेकिन न्यूज़पेपर क्लिपिंग से ये पता चला था कि उससे मतलब एक किस्म की हेट्रेड थी पुलिस वालों से, और उसने मतलब उन बच्चों को सिलेक्टिवली, कोई पुलिस वालों के बच्चे भी थे उनमें, ज्यादातर वो थे. दिस इज नॉट लाइक दैट. ओके, ये क्या था उसकी, जो आपको थोड़ा मैं ब्रीफली बता रहा हूँ उसका बैकग्राउंड, कि उसका बैकग्राउंड ये था कि उसके जो मदर थी उसने डाइवोर्स ली थी, या उसके फादर को डाइवोर्स दे दिया था बड़ी कम उम्र में, कम एज में, इन अर्ली चाइल्डहुड में, और उसके फादर ने मैरिज शादी कर ली थी, इसलिए मदर वॉज वेरी एग्रेसिव विद चाइल्ड. और बाद में इस बच्चे ने माँ के कहने, बाप के कहने पर उसने फोर्सली काम किया था, जहाँ से इस ये अब्यूज हुआ था, सोडोमाइज इन वॉज अब्यूज बाय जहां वो काम कर रहा था. और इट वाज फ्रीक्वेंट अब्यूज, इट वाज नॉट वन डे, इट वाज फ्रीक्वेंट अब्यूज एंड ईयर इज नॉट डिस्क्लोज द अब्यूज फॉर मंथ एंड ईयर सम टाइम. ठीक है, तो वो एक खास एज में आके वो इसने घर को छोड़ दिया था, ही वाज लाइक ही अबैंडन हिज हाउस. सो ही वाज लाइक दिस. सो बैकग्राउंड, उससे पहले ही वाज वेरी गुड, ही वाज वेरी नॉर्मल, इमोशनली स्टेबल था, सो इट वाज ही वाज नॉट साइकोपैथ बट ही वाज सोशियोपैथ लेटर. ठीक है, उसके लिए जो हेटर था वो पुलिस वालों से नहीं था, इसका हेटर था बच्चों के साथ, दो स्पेशली माँ बाप के साथ था, लेकिन जनरली बच्चों को टारगेट से करता था. इसकी नजर में वो बच्चे जो शेल्टरलेस होमलेस है उनको जिंदा रहने का हक नहीं है. मैं वो फीलिंग समझता था कि क्या वो ट्रॉमा था जो जो उसने गुजारा, उस बच्चों को उस ट्रॉमा से निजात दिलाने के लिए, उन माँ बाप से बदला लेने के लिए, ये फिर बच्चों को जो शेल्टरलेस थे उसमें कोई ऐसा बच्चा नहीं था जिसके माँ बाप हों या जो अपना घर हो, तो सारे के सारे बच्चे होमलेस थे, शेल्टरलेस थे, जो स्ट्रीट चिल्ड्रन थे, उनको उसने टारगेट किया, उनको उसने रेप किया, और बाद में उनको उसने फिर वो मर्डर भी किया. ठीक है, तो ये ही वाज साइको, नॉट साइकोपैथ, ऑफ कोर्स ही इज अ साइकोपैथी इज अ प्रॉब्लम, बट ही इज एक्चुअली अ सोशियोपैथ. ठीक है, तो इस तरीके से ये मसाइल इनको हम कहते हैं एपीडी डिसऑर्डर में इस्तेमाल आ जाते हैं. इसमें कुछ ऐसी चीजें होती हैं. अब इसमें एक एक मसला है नार्सिसिस्टिक पर्सनलिटी का. नार्सिसिज्म एक बीमारी है, तो नार्सिसिज्म में क्या होता है, तो उसमें उसमें इवन आप स्किज़ोफ्रेनिया देख लें, उसमें आप एपिलेप्सी देख लें, उसमें फोबिया देख लें, ये वो बीमारियां हैं, बाइपोलर डिसऑर्डर देख लें, जहाँ पे साइकोपैथिक कुछ फीचर्स तो होते हैं लेकिन सारे नहीं हो पाते. लाइक नार्सिसिज्म में क्या होता है कि आप सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, आप अपने अपनी तारीफ ही कराना चाहते हैं, आप अपना सोचते हैं, लेकिन उसमें आपको गिल्ट होता है, किसी को अगर आप अब्यूज करें, रेप करें, बिट्रे करें, फायदा उठाएं, धोखा दें, तो आपको पता होता है कि मैं बुरा करने जा रहा हूँ. ठीक है, लेकिन आप फायदे के लिए करते हैं. ठीक है, लेकिन साइकोपैथ कितना भी हद तक वायलेंट बन जाए, इवन स्लॉटर कर ले, सैडिस्टिक मर्डर कर ले, कोल्ड ब्लडेड मर्डर कर लेते हैं लोग. जो आप देख रहे हैं जो साइक जो जो कसूर में वाकया पेश आया, जो इमरान बंदा था जो, तो ये लोग कितने कितने मासूम व्यक्तियों को भी हर्ट करें, बट दे हैव नो नो फीलिंग ऑफ एम्पैथी फॉर दोस टारगेट्स और विक्टिम्स. दे हैव नो सिंपैथी, दे हैव नो रिगार्ड फॉर, बिकॉज दे नेवर टेक इट एज अ क्राइम, दे नेवर टेक इट एज अ डिवियंस, एंड दे नेवर टेक इट एज अ सिंफुल बिहेवियर्स देन नाउ. आई आम बंदा एक बड़े से बड़ा मर्डर क्यों नहीं हो, वो वहां तो मर्डर करेगा जहां उसको फायदा हो, पॉलिटिकल पर्सनल रीजन, लेकिन जहां उसको फायदा नहीं होगा मर्डर का, तो मर्डर ऐसे नहीं करेगा, उसको स्लॉटर कर ले, उसको अब्यूज कर ले, वो एक हद तक जाएगा गन शॉट से उसको मर्डर कर लेगा. बट साइकोपैथ अगर उसकी जगह पर होगा तो उसको पहले अब्यूज करेगा, उसको ट्रामा में रखेगा, उसको फिजिकली एक्सप्लॉइट करेगा, उसको फिर मर्डर करेगा, उस बॉडी के पार्ट्स करेगा, मे बी समटाइम मे नॉट बी, फिर उसको बर्न करेगा, उसको इस तरीके से फेंकेगा किसी को पता भी नहीं पड़े. सो ही हैज स्ट्रॉन्ग कंट्रोल ऑन हिज नर्व ऑन हर नर्व नाउ. ठीक है, तो ये है कुछ अपने साइकोपैथिक पर्सनलिटी के पैटर्न थे. अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में मैं आपको ब्रीफली थोड़ा सा उस बीमारी का खास बताऊंगा, जो खास है ही नहीं, लेकिन कुछ आपको बताऊंगा कि उसका डायग्नोसिस कैसे हो सकता है, उसकी ट्रीटमेंट डेथ तो कैसे हो सकती है, तो हम किस तरीके से साइकोपैथ को आइडेंटिफाई ट्रीट कर सकते हैं. ठीक है, 99% ऑफ साइकोपैथ
वो कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं लेते, वो साइकोपैथ ट्रीटमेंट लेते हैं हु आर इनमेट्स, जो पकड़े जाए वो जिनको सजा मिले। एक चीज देखिए, 70% to 80% ऑफ साइकोपैथ कोई बड़ा सीरियस क्राइम नहीं करते, और करते भी हैं तो वो आइडेंटिफाई कम से कम होता है तो बच जाते हैं, तो फिर वो मेडिकल ट्रीटमेंट लेते नहीं है, वो अपने आप को बीमार समझते नहीं है। लेकिन जो इनमेट्स हैं 15 to 20% ऐसे हैं जो साइकोपैथ भी हैं और वो क्राइम भी कर ले, इतना सीरियस क्राइम कर लेते हैं वो पकड़े भी जाते हैं बाद में, तो वो उन 20% में से भी 5-10% ऐसे होते हैं जिनको मेडिकल ट्रीटमेंट मिलती है लेकिन वो उसकी क्योर नहीं होती, वो कंट्रोल होता है उनका बेसिकली। So they don't have any treatment, but it can be controlled by giving them good environment, by counseling them, by psychotherapy, by social therapy, by behavioral therapy. So in therapy से हम उनको control कर सकते हैं, उनको cure नहीं कर सकते basically. ठीक है, तो ये कुछ basic जो उसके जो important aspects हैं, which I have presented for you. तो इसमें से अगर कोई चीज़ confusion हो तो graph में इसको थोड़ा पढ़ें, आप पूरी field है पूरी. Can we start with